तू मेरे से प्यार करती है या नहीं करती? हम लोग आए हैं घूमने आज तिरपुर, जो आप लोग को यहाँ का नज़ारा दिखा रहे हैं। काफ़ी बहुत ही तगड़ी भी बहुत तगड़ी व्यू है यहाँ का। आगे चल के और ऐसा सा व्यू दिखाऊंगा आप लोग को, उसके लिए लगता है थोड़ा बहुत ज़्यादा नहीं। हैप्पी इंडिपेंडेंस डे। डिप्रेशन। स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक स्वतंत्रता दिवस दे गई। वहाँ पर गाय guys, welcome to my new vlog. अरे बेटे कुछ कहाँ छोड़ना है? कहाँ तक? झरना था वहाँ सामने। कौन है फिर? है ना, आप छोड़ दो बस, हम पकड़ लेंगे फिर उधर आके। इसको ले जाऊंगा मैं, कैसे रखूंगा यार? रखूंगा उसके बाद कौन है क्या है वहाँ सामने, कैसे नजर आएगा? पकड़ लोगे ना भैया? हाँ ठीक है, ठीक है भैया, बीच में डाल दो कल। ठीक है ठीक है, फ्रंट रखोगे? हाँ फ्रंट रख दो। फ्रंट रख दे? हाँ रख दो। थैंक यू भैया। कोई ना, चलो। अच्छा काम की चौधु के हेलो, देखो भाई, अच्छे यूट्यूबर हैं हम लोग, मदद करते हैं। हाँ बोलना चाहिए। हाँ मिली प्रैक्टिस।
गाड़ी देखिए